बैक आवर चैनल। आज हम लोग कालीघाट स्काई वॉक पे आए हुए हैं। चलिए आप लोग को कुछ लोकेशन दिखाते हैं। यहाँ हम लोग के साथ ये लोग आया है और चलिए चलिए आप लोग को दिखाते हैं पूरा यहाँ का माहौल जो काफ़ी खूबसूरत है। हम लोग पूरा एंजॉय करने जा रहे हैं और कुछ इस प्रकार यहाँ का सीन है। देखिए ये है जो आया हुआ है गोवा से। हाँ इधर पट्टी पैसा ही पैसा हो। और यहाँ पे देख सकते रहा नहीं जाता तड़प। खूबसूरत सा कुछ यहाँ पे है, देख सकते हैं। यहाँ पे काफी अच्छा से है। और चलिए आप लोग को पूरा माहौल दिखाते हैं। चलिए माहौल दिखाएंगे। चलिए माहौल किधर जाना है? चलिए माहौल दिखाइए। चलिए देखिए ये साइड का है नीचे जाने का। चलिए आप लोग को नीचे दिखाते हैं क्या माहौल है। यहाँ से कौन जगह जाता है रे? चलिए आप लोग को बताएंगे कौन जगह जाता है। जगह का नाम क्या है? कालीघाट स्काई। अरे स्काई घाट नहीं, यहाँ से नीचे कौन जगह जा रही है? यहाँ पर हम लोग कालीघाट ये मार्केट हम लोग घूमेंगे। तो कालीघाट मार्केट इधर घूमने आए हैं। आप लोग बने रहिएगा, आप लोग को दिखाएंगे मार्केट का क्या नज़ारा है। और इधर से नीचे जाने का दोस्तों देख सकते हैं। यहाँ से नीचे जाने का है और निकल रहे हैं कुछ इस प्रकार। बस आप लोग बने रहिएगा। यहाँ पे देख सकते हैं इधर से नीचे जाने का। चलिए आप लोग को कुछ माहौल दिखाते हैं जो काफ़ी खूबसूरत सा होने वाला है। नीचे का माहौल और इधर से आ रहे हैं सब हमारे पहचान कौन। हम इधर घूम रहे हैं। चलिए आप लोग को पूरा माहौल दिखा रहे हैं यहाँ का क्या है। और इस प्रकार यहाँ कालीघाट का मार्केट लगता है दोस्तों। देख सकते हैं इधर का कालीघाट का मार्केट कुछ इस प्रकार में लगता है, तो काफ़ी अच्छा लगता है। बस आप लोग बने रहिएगा, आप लोग पूरा माहौल दिखाएंगे। कालीघाट का मार्केट का कुछ इस प्रकार है। और यहाँ पे इस प्रकार लाइटिंग वूटिंग काफ़ी खूबसूरत सा लगा हुआ है दोस्तों। और चलिए आप लोग को दिखाते हैं। और ये हम लोग पूरा घूरते घूरते इधर कहाँ घूम लिए। हम लोग अभी कालीघाट का स्काई वॉक घूमे गए और अभी वहीं पे हम लोग घूम ही गए। और हमारे साथ एक वर्षा भी बनी है। हाँ देख के तो हर ब्यूटी मन में काटे। और कमेंट करिए आप लोग को कहाँ बोलेंगे कि हम लोग का घर में शादी है गाइस। प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब और शेयर करिए। हाँ तो बस आप लोग ऐसे प्यार देते रहिएगा। और इधर से बाहर हम लोग निकल रहे हैं। बस इधर देखते हैं क्या क्या और देखने को मिलता है दोस्तों। बस आप लोग बने रहिए। राजू को एक गर्लफ्रेंड चाहिए। इतनी खुशी मुझे आज तक। कर सकते हैं राजू से। इंस्टा आईडी क्या है आपका राजू बताइए। ठीक है राजू क्या था? राजू ठीक है, हम लोग इंस्टा आईडी इनका शेयर कर देंगे यूट्यूब में। चलिए आप लोग को देखिए। हाँ चलिए इधर का दिखाते हैं। इधर थोड़ा सा मतलब बना रहा है, कुछ टूट गया है। तो चलिए आप लोग को दिखाते हैं। यहाँ थोड़ा कुछ इस प्रकार मार्केट उर्केट लगा है दोस्तों। चलिए इस साइड का दिखाते हुए हम लोग जा रहे हैं। और इधर काली मतलब दर्शन सुबह सुबह करेंगे दोस्तों। और भी तो इधर पट्टी आए थे थोड़ा सा मार्केट उर्केट। और अब देखिए कुछ आप लोग कमेंट कीजिएगा आप लोग को क्या चीज़ देखना है। कलकत्ता भी आए हैं, आप लोग को पूरा दिखाएंगे पूरा। और यहाँ का देखिए कुछ मार्केट का नज़ारा कुछ इस प्रकार है दोस्तों। इधर ही जाना। चलिए आप लोग बने रहिएगा, आप लोग को माहौल दिखा रहे हैं दोस्तों। काफ़ी सुंदर से काफ़ी बढ़िया से एंजॉय करते करते हम लोग जा रहे हैं दोस्तों। बस मार्केट उर्केट सब घूर लिए हैं, अब निकल रहे हैं। यहाँ पे क्रॉसिंग लाइट है। चलो आप लोग को दिखाते हुए दिखाएंगे दोस्तों कुछ इस प्रकार। और काफ़ी बढ़िया सा है। और चलिए आप लोग को दिखाते हुए पूरा यहाँ का माहौल दिखाते हैं दोस्तों। काफ़ी बढ़िया से काफ़ी एंजॉय करते करते हम लोग कालीघाट आज बहुत दिन बाद घूम रहे हैं। और बने रहिए दोस्तों, आप लोग को दिखा जलवा है हमारा। घाट का नज़ारा दिखाएंगे। और ये मार्केट काफ़ी खूबसूरत सा लगता है। अगर आप लोग जो भी लेना चाहते हैं आप लोग को सब चीज़ अवेलेबल मिल जाएगा। सब कुछ आपके लिए मिल जाएगा। यहाँ पर बैग देख सकते हैं कैसा मार्केट यहाँ लगता है दोस्तों। और यहाँ पंडित जी आ रहा कुछ इस प्रकार दोस्तों।
और काफ़ी बढ़िया सा माहौल है, आप लोग बस बने रहिएगा। कुछ माहौल नहीं है गाइस, हम लोग थक चुके हैं, शादी है हमारे घर में, और थक के क्या ही बोले, अभी जीजा को घुमाने के लिए लेकर के आए हम लोग। और यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी खूबसूरत चीज़ें मिलती है दोस्तों इस प्रकार, और काफ़ी बढ़िया मिलते हैं। आप लोग ज़रूर यहाँ पे आइए, शॉपिंग कीजिए। मार्केट काफ़ी बढ़िया से लगा हुआ है दोस्तों कुछ इस प्रकार। और चलिए आप लोग को देखिए सकते हैं कितना सुंदर सा मार्केट लगा हुआ है। और चलिए यहाँ का कुछ माहौल दिखाते हुए, अब थक चुके हैं, आप लोग को दिखाते हैं। देखिए कितना खतरनाक सा मार्केट है दोस्तों कुछ इस प्रकार। चलिए आप लोग दिखाते दोस्तों। और चलिए दोस्तों, फिर नेक्स्ट वीडियो में मिल रहा है। आप लोग ऐसे प्यार देते रहिए।